आज हमने बनाया है बिहारी चिकन और ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही जायकेदार होता है। और इसके अंदर कोई भी खटाई या कोई दही टमाटर से नहीं बनता। ये अपने ही मसालों का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका। और आप लोग एक बार ट्राई करके देखें मेरी रेसिपी से। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बिहारी चिकन। तो जिसके लिए मैंने 800 ग्राम चिकन ले लिया है। ये देख सकते हैं इस तरीके से ये। और अच्छे से मैंने इसे धोकर साफ़ कर और एक छन्ने में रख दिया था, जिससे इसका पानी सारा निचुड़ गया। और हमने ये बिल्कुल हमारा सूखा है, एकदम गीला नहीं है। इसको हम मैरिनेट करके रखेंगे। और इसके लिए मैंने ये देखिए, ये मैंने 6 प्याज ले लिए। ये देख सकते हैं आप लोग। इसमें प्याज ज़्यादा जाती है कि इसके अंदर दही टमाटर कुछ नहीं जाता, तो इसके अंदर प्याज ज़्यादा जाती है। प्याज ले लिए। ये मैंने साबुत पूरा एक लहसुन ले लिया है। और इधर हमने अदरक, ये देख सकते हैं इतनी बड़ी है ये अदरक, एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है। और ये 10 से 12 कलियाँ लहसुन की हैं। हम इन्हें कूटेंगे। अदरक और लहसुन कूट कर डालता है इसके अंदर। आप चाहें तो पिसा हुआ डाल सकते हैं, मगर फ्लेवर कुटे हुए से आता है। तो हम ये फ्रेश कूटेंगे अभी। मैं इसके अंदर अब मसाले डालूँगी। मैं इसके अंदर ये देख सकते हैं आधी चम्मच मैं हल्दी की डालूँगी। ये देख सकते हैं 1 चम्मच से थोड़ी सी कम है ये मिर्चें डालेंगे हम इसके अंदर। और ये आधा चम्मच हम नमक डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, बहुत अच्छे से इसमें मसाले लग जाएं। और इसे मसाले लगाकर रख देंगे। इसे ज़्यादा देर रखने की ज़रूरत नहीं है। मैं इतने प्याज वगैरह काटूँगी तो ये 10 से 15 मिनट के लिए हम रख देते हैं, बस ज़्यादा नहीं। फिर हम इसको फ्राई करेंगे। ये देख सकते हैं मैंने सारे मसाले मिलाकर इसको रख दिया है। अब हम ये लहसुन अदरक कूट लेंगे अपना। ये देखिए मेरे पास छोटा सा ये खलबट्टा है। ये इसे इमाम दस्ता भी कहते हैं, इसे खलबट्टा भी कहते हैं। इसके अंदर हम कूट लेंगे। इस तरीके से डाल लेंगे लहसुन को। ये देख सकते हैं आप लोग, ये अच्छे से कुट गया है। अब हम अदरक भी इसी तरीके से, ये देख सकते हैं मैंने अदरक और लहसुन ये कूट के अपना रख लिया है। और अब हम ये प्याज हम छील के बारीक बारीक काट लेते हैं। देख सकते हैं आप लोग, ये मैंने प्याज काट लिए और इस तरीके से बहुत बारीक, जितनी बारीक हो सके आप लोगों से उतनी बारीक काटिए। ये मैंने बहुत ही ज़्यादा बारीक काटी है, एकदम बिल्कुल बारीक बारीक है ये। और इधर हमने ये मसाला ले लिया है। ये धनिया लिया है मैंने, ये 1.5 चम्मच है धनिया, 1.5 बड़े चम्मच, 1.5 चम्मच हमने मिर्चें लिए। हमने 1 चम्मच इसके अंदर, 1 चम्मच से थोड़ा सा कम हमने मैरिनेट करने में भी डाली थी, तो हमने ये ले लिए। और 1 बड़ा चम्मच हमने हल्दी लिए। और ये भुना कुटा ज़ीरा है, हमने ये ले लिया है 1 चम्मच, 1 छोटा चम्मच। ये देख सकते हैं कढ़ाई मैंने रख दी है। और ये सरसों के तेल में ही, वैसे भी मैं ज़्यादातर सरसों के तेल में ही खाना बनाती हूँ। तेल देख सकते हैं आप लोग, तेल इसके अंदर ज़्यादा जाता है, तो मैंने कुछ कम ये 500 ग्राम तेल लिया है। ये मैंने करीब 450 ग्राम तेल लिया है। 400 साढ़े 400 ग्राम करीब होगा। इतना मैंने अपने अंदाजे से लिया है, आप लोग ले सकते हैं अपने अंदाजे से। तेल को हम अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। तो इस तेल के अंदर हमारे थोड़ी सी झलझलाहट होती है, तो इसकी झलझलाहट एकदम से निकल जाए, उसके बाद में हम ये अपना चिकन को थोड़ा फ्राई कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप लोग, ये तेल गर्म हो गया अच्छे से। अब ये हम पीस इस तरीके से इसमें डाल देंगे। ये देख सकते हैं आप लोग, इसे तलते हुए, मुझे फ्राई करते हुए इसे 3 मिनट हो गए। अभी करीब हम 2 मिनट और कर लेंगे, फिर उसके बाद में इसको निकाल लेंगे। इसका कलर देखिए बदल चुका है, थोड़ा सा हम हल्का सा और पका लेते हैं इसको। फिर उसके बाद में हम ये मसालों में भी पकाना है। हमें फुल नहीं गलाना इसको, हमें हाफ गलाना है। ये देख सकते हैं ये 5 मिनट इसे पूरे हो चुके हैं, तो हम इसको निकाल लेंगे इस तरीके से। ये देख सकते हैं आप लोग, ये मैंने सारा निकाल लिया है इसके अंदर। तो है ना, हम अब इसमें हम मसाले डालेंगे खड़े। तो हम इसके अंदर ये काली मिर्चें डाल देंगे। ये 10 काली मिर्चें हैं, ये 4 छोटी इलायची है, ये 6 से 7 है ना हमारे लौंगे डाल दी। ये 1 हम बड़ी इलायची डाल देंगे। और ये हम दालचीनी के टुकड़े डाल देंगे 3। ये हम इसके अंदर 1 चम्मच ज़ीरा डाल देंगे।
हल्के से मसाले तड़क जाएं तो फिर हम इसके अंदर प्याज डालेंगे। ये हल्के से मसाले तड़क गए तो हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देख सकते हैं आप लोग, हमने ये प्याज डाल दिए और प्याज को हम अच्छे से पका लेंगे। ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए, फिर उसके बाद में हम इसके अंदर मसाले, ये देख सकते हैं आप लोग कितने ये हद तक सॉफ्ट हो गई है ये। अभी हमें और गलानी है इसको थोड़ी, फिर उसके बाद में हम मसाले डालेंगे। ये मीठा, अगर ज़्यादा कच्ची कच्ची सी रह गई प्याज ना, तो ये इसके अंदर मीठापन आ जाएगा, कि इसके अंदर दही टमाटर कुछ नहीं जाता है, खटाई कोई भी चीज़ नहीं जाती इसके अंदर, बस इसका अपना ही एक फ्लेवर होता है। तो हम इसी तरीके से बनाएंगे। ये देख सकते हैं इसका कलर बदल गया, तो हम इसी के अंदर इसे लहसुन को और अदरक को डाल देंगे जो हमारी कुटी हुई रखी थी, कि इसके अंदर ही ये अच्छी तरीके से भुन जाए। ये अच्छे से मिक्स कर देंगे और अच्छे से इसको भूनेंगे। बस प्याज को जलने ना दीजिएगा, ये जलने की फिर अच्छा नहीं बनेगा हमारा सालन, बस जल गया तो। ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये सॉफ्ट हो गई है और इसका कलर भी बदल गया है। अब हम इसके अंदर हमने ये जो मसाले निकाले हैं, धनिया पाउडर है, ज़ीरा पाउडर है और हल्दी और मिर्चें, ये हम सब डाल देंगे इसके अंदर। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए मैं लहसुन ये पूरा इसी तरीके से डाल दूँगी। आप लोग, ये मेरे पास बड़े साइज़ का था, एक डाल रही हूँ मैं। आपके पास हो छोटे साइज़ के तो 2 से 3 भी डाल सकते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, ये बहुत bड़ा साइज़ है तो इसलिए मैं 1 डाल रही हूँ ये इसके अंदर, और इसी से इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। ये इसी तरीके से डालिएगा आप लोग भी। देखिए मसालों का कच्चापन निकल गया है, इसे 2 से 3 मिनट हो गए मुझे भूनते हुए। अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे कि हमारी अच्छे से प्याज हमारी सॉफ्ट हो जाए। फिर हम उसके बाद इसको फिर ढककर रखेंगे, बाद में डालेंगे अपना चिकन। ये देख सकते हैं आप लोग, ये मैंने आधे कप से ज़्यादा थोड़ा सा पानी डाल दिया इसमें, और इसे ढककर रखेंगे। ये अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाए प्याज हमारी, और अच्छे से ये मैश हो जाए। इसके अंदर मैंने नमक नहीं डाला था, तो नमक डाल देते हैं हम। नमक हमने मैरिनेट करने में भी डाला था, तो हम ये अपने स्वाद के मुताबिक डालेंगे। तो ये हमारी प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी नमक से, और हम ढक कर रख देंगे इसको। मैं इसको 5 से 6 मिनट के बाद में आप लोगों को दिखाऊंगी। मैं आप लोगों के सामने ही खोल रही हूँ। ये देखिए, अब मैंने इस वाले चम्मच से हम ना इसको अच्छे से मैश कर देंगे इस तरीके से। मैश करते हुए ना इसका एकदम पेस्ट बना लेंगे इस तरीके से। तो ये थोड़ी और रह जाएगा, तो हमारे ये चिकन हम डालेंगे अभी, और चिकन में भी कम से कम 15 से 20 मिनट लगेंगे गलने में, और चिकन में भी आराम से अच्छे से ये गल जाएगी प्याज हमारी। तो ये पेस्ट सा बन जाएगा। देखिए काफ़ी हद तक इसका पेस्ट सा बन गया है, और हमारा अभी और अच्छे से ये गल जाएगी। गल तो ये गई है, मगर और अच्छे से हमारी ये हम चिकन डालेंगे, अब चिकन में हमारी हो जाएगी। और हाँ, ये हमारा टूटना नहीं चाहिए, ये लहसुन इसी तरीके से रहना चाहिए। आप ध्यान रखें इस पर चम्मच ना लगे। और ये हम सारा चिकन इसके अंदर डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। मैं आधा कप पानी डालूंगी कि हमारा चिकन भी अच्छे से गल जाए और नीचे मसाला भी ना लगे। और अब इसे कवर करके हम रख देंगे चलाकर। और मैं मीडियम आंच पर रखूँगी इसको, कि ज़्यादा तेज़ भी ना हो गैस, के मसाला और ये हमारी बोटियाँ जल जाएं। ये देख सकते हैं आप लोग, ये मैंने खोल लिया और इसमें इतना पानी रह गया है। अभी इसे अच्छे से भूनेंगे हम, और इसके अंदर आधा छोटा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। मैं हल्का डालूँगी, आप लोग अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं, कि मेरे बच्चे ज़्यादा मिर्चें खाते नहीं हैं। और हम तो थोड़ी सी हम कसूरी मेथी भी डालेंगे इसमें। ये 1 चम्मच, लगभग 1 चम्मच कसूरी मेथी है। अच्छे से मिक्स करेंगे। और आप लोग देख सकते हैं प्याज अच्छे से गल गई है हमारी, मिक्स हो गई है। ये देख सकते हैं आप लोग,
कितने अच्छे से इसका पेस्ट बन गया है। और हम ये अच्छे से भून लेंगे। अब ये देख सकते हैं आप लोग, इसका अच्छे से रोगन आ गया है और ये अच्छे से भुन चुका है। तो हम इसके अंदर अब थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जितनी हमें ग्रेवी बनानी है। और ज़्यादा इसमें शोरबा अच्छा नहीं लगता, मैं इसमें बस थोड़ा सा पानी डालूँगी। ये देख सकते हैं हम थोड़ा सा इसके अंदर आधे कप से भी थोड़ा सा आधा कप ही है। बस हम ये डाल देंगे पानी इसके अंदर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक के रख देंगे। और इसे मैं आप लोगों को अच्छे से ये पक जाएगा। 5 मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे। ये देख सकते हैं मैंने ढक कर रख दिया। हम 5 मिनट के बाद में आप लोगों को दिखाऊंगी मैं। ये देख सकते हैं 5 मिनट इसको हो गए पकते हुए। मैं आप लोगों के सामने ही खोल रही हूँ। तो ये देखिए माशाल्लाह से बहुत अच्छे से इसका कलर भी आ गया और ये अच्छे से पक गया। तो हम गैस बंद करेंगे और इसे फिर से ढक कर रख देंगे। मैं आप लोगों को 5 मिनट के बाद दिखाऊंगी। ये देखिए 5 मिनट हो गए। तब हम इसको एक डिश के अंदर निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देख सकते हैं आप लोग इसका फाइनल लुक। और ये बहुत ही मतलब देखने में इतना अच्छा लग रहा है और खाने में भी ये बहुत मज़ेदार होता है। ऐसा नहीं है कि मज़ेदार नहीं होता, ये बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लाजवाब बनता है। और मैं ये पहले भी मैं बनाकर खा चुकी हूँ इसको, इसीलिए मैंने आप लोगों को रेसिपी दी है कि आप लोग एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। देखिए देखने में भी बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही अच्छा बनता है ये। और आप भी बनाएं, अपनों को खिलाएं। मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।